एवरीवन, वेलकम टू आर्किस्टिक। आज के वीडियो में हम देखेंगे फोनिक्स साउंड हम बच्चों को कैसे सिखा सकते हैं। फोनिक्स इज द बेस्ट वे फॉर अ चाइल्ड टू लर्न टू रीड। बच्चे को रीडिंग सिखाने के लिए फोनिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। मेरे पास एक बुक है फोनिक बुक, जिसकी हेल्प से आप बच्चों को फोनिक्स पढ़ा सकते हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फोनिक्स के लिए ये बुक है मेरे पास, फोनिक्स फॉर इजी रीडिंग। ये एवरग्रीन पब्लिकेशन की बुक है। इसमें क्या है हम देखते हैं। इसमें टोटल 5 यूनिट्स दिए हुए हैं और 9 टॉपिक्स है। तो बच्चे को अल्फ़ाबेट हमें सिखाना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि फोनिक आने के लिए अल्फ़ाबेट इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ पे कैपिटल लेटर्स एंड स्मॉल लेटर्स दिए हुए हैं। नेक्स्ट है कैपिटल एंड स्मॉल लेटर्स को लेकर एक्सरसाइज दी हुई है, ताकि बच्चे को कैपिटल एंड स्मॉल में डिफरेंस पता चले और वो आइडेंटिफाई भी कर पाए। नेक्स्ट है फोनिक सॉन्ग। फोनिक साउंड्स हम बच्चों को फोनिक सॉन्ग की हेल्प से आसानी से सिखा सकते हैं। तो यहाँ पे लेटर है, देन लेटर साउंड एंड देन पिक्चर, ताकि बच्चे को इंटरेस्ट आए। फोनिक्स हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस बच्चों की लेनी है, ताकि उन्हें रीडिंग सीखने में आसानी हो और स्पेलिंग भी वो फॉर्म कर पाए। तो हम इसे कैसे बोलेंगे। यहाँ पे कैपिटल ए एंड स्मॉल ए दोनों एक साथ है। तो कैसे बोलेंगे हम। ए इज़ फॉर एप्पल, एप्पल। बी इज़ फॉर बॉल, ब बॉल। सी इज़ फॉर कैट, क कैट। डी इज़ फॉर डॉग, ड डॉग। इस तरह से हम सॉन्ग के थ्रू बच्चे को फोनिक्स सिखाएंगे। नेक्स्ट है लेटर साउंड। यहाँ पे ए टू ई तक के लेटर साउंड दिए हुए हैं। कैपिटल एंड स्मॉल लेटर का साउंड सेम होता है। ए सेज ए सेज एप्पल। बी सेज ब सेज बैट। तो हम बैट को किस तरह पढ़ेंगे, ब ए ट बैट। उसी तरह से हमें बच्चों को वर्ड रीड करने के लिए फोनिक्स का यूज करना ही सिखाना है। नेक्स्ट है ए टू ई तक की एक्सरसाइज यहाँ पे दी हुई है। सर्कल, मैच, कलर एंड अगेन सर्कल। नेक्स्ट अनदर 5 लेटर्स एफ टू जे। एफ सेज फ सेज फिश। जी सेज ग सेज गेट। इस तरह से देन उसी से रिलेटेड यहाँ पे एक्सरसाइज अगेन कलर, मैच, कलर एंड सर्कल। इसी तरह से हमें बच्चों को 5 लेटर्स सिखाने हैं, ताकि वो कंफ्यूज ना हो। एक साथ हम सिखाएंगे तो वो कंफ्यूज हो जाएंगे। आप रोज उन्हें 5 लेटर्स या फिर 2 लेटर से स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे के टू ओ तक के लेटर विथ लेटर साउंड एंड पिक्चर, उसी पे रिलेटेड एक्सरसाइज। देन लेटर पी टू टी। पी सेज प सेज पेन। क्यू सेज क्व सेज क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट एक्सरसाइज एंड देन यू टू जेड तक के लेटर साउंड। U says A says umbrella, V says V says van। इस तरह से Z तक। देन यहाँ पे अगेन एक्सरसाइज। इस तरह से हमें बच्चे को साउंड सिखाने हैं और एक्सरसाइज भी साथ में देनी है, ताकि उन्हें फोनिक साउंड याद रह जाए। तो आज हमने इस वीडियो में देखा फोनिक्स हम बच्चों को कैसे पढ़ा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू।